मैं हूं शेर। मैं जंगल का राजा हूं। मैं टाइगर हूं। मुझे हिंदी में बाघ कहते हैं। मैं बहुत ताकतवर हूं। मैं एलिफेंट हूँ। मुझे हिंदी में हाथी कहते हैं। मेरी लंबी सूंड होती है। मैं मंकी हूँ। मुझे हिंदी में बंदर कहते हैं। मुझे पेड़ पर कुदना पसंद है। मैं वुल्फ हूं। मुझे हिंदी में भेदिया कहते हैं। मैं जंगल में रहता हूं। मैं फॉक्स हूँ। मुझे हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। मैं बहुत चालाक हूँ। मैं एक हिरण हूं। मैं बहुत तेज दौड़ता हूं। मैं एक ज़ेब्रा हूं। मेरे शरीर पर काली और सफेद धारियां होती हैं। मैं जिराफ हूँ। मुझे हिंदी में जिराफ कहते हैं। मेरी गर्दन बहुत लंबी है। मैं क्रोकोडाइल हूं। मुझे हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। मैं पानी में रहता हूं। मैं पांडा हूँ। मुझे बांस खाना पसंद है। मैं एक कंगारू हूं। मैं बहुत ऊंचा कूद सकता हूं। मैं बेर हूँ। मुझे हिंदी में भालू कहते हैं। मुझे शहद खाना पसंद है। हाँ, शहद बहुत पसंद है। मैं एक तेंदुआ हूं। मुझे हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। मैं बहुत तेज दौड़ता हूं और आसानी से पेड़ पर चढ़ जाता हूं। मैं जचकल हूं। मुझे हिंदी में सियार कहते हैं। मैं जंगल में रहता हूं और रात में जोर जोर से आवाज निकलता हूं। मैं गोरिल्ला हूँ। मैं बहुत ताकतवर हूँ। मैं सांप हूं। मुझे हिंदी में सांप कहते हैं। मैं बिना पैरों के चलता हूं। मैं मोर हूँ। बारिश में मैं नाचता हूँ। मैं राइनो हूँ। मुझे हिंदी में गैंडा कहते हैं। मेरे नाक पर एक बड़ा सिंग होता है। मैं दारियाई घोड़ा हूं।